और तब मैं सोचती हूँ कि तुलसीदास जी इतने ज्ञानी थे, जो उन्होंने अलंकार भी प्रयोग किए हैं, उनका भी वो ऐसे लगता है कि मैं पढ़ते पढ़ते चौंक जाती हूँ कि उस अच्छा, जमाने में हाँ ये इतनी बात लिख नॉलेज जाती। थी, इतनी नॉलेज थी उस जमाने में, और हम भी आज नहीं जानते। फिर मैं उसको पढ़ती हूँ, फिर मैं वेरीफाई करती हूँ कि अच्छा जो ये जबरदस्त फिलॉसफी। जी जो ये लिखा है कि अच्छा ये ऐसा है। और आप ये समझिए, क्योंकि गीता का मैंने कहा मेरे फादर बहुत पढ़ते थे और हम लोग मुझसे उसको एक्सप्लेन करवाने के लिए फोर्स करते थे, तो कितने तो गीता के श्लोक जो के त्यों उसमें उन्होंने अच्छा अवधि में उन्होंने लिख डाले हैं। दिया। और उन्होंने शुरू में ये कहा ही है, आप समझिए, आपको पता है जो शुरू कैसे करते हैं, वो कहते हैं, वो सबको प्रणाम करके कहते हैं सबसे पहले मैं दुष्ट दुष्ट तो ने कभी खल प्रवृत्ति के लोगों को प्रणाम करता हूँ। छल प्रवृत्ति। खल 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 मतलब जो हमेशा दूसरे का हित चाहते हैं, जी। उन्हें बताया कि खल कौन कौन है, हाँ हाँ। तो वो उनको प्रणाम करते हैं सबसे पहले। तो यही तो गीता भी कह रही है ना, कि सबको साथ लेके चलो, जिनका तुमसे विचार नहीं मिलता उनको भी साथ लेके चलो। उसके बाद वो कहते हैं मैं संतों के प्रणाम करता हूँ। पहले वो कहते हैं कि पहले वो अगर मेरे नेगेटिव लोगों को नेगेटिव लोगों अपने को तो हाँ साथ ले लिया, उनको जी, जोड़ जी। लिया, है ना। बहुत तो अच्छा। हाँ, तो आप ये समझिए इस तरीके से। और